ਸਭ ਇਧਰ ਹਾਂਜੀ ਅੱਜ ਮੈਂ ਵੀ ਇਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਮੈਂ ਵੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਵੋਟ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦੇਣਾ ਉਹ ਲੇਕਿਨ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਵੋਟ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੱਲਿਆਂ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਗੰਦੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਕਿਹੜੇ ਗੰਦੇ ਕੰਮ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਯਾਰ ਕਿਨੂੰ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਪੂਰਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵੇਚ ਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਕਿਨੂੰ ਵੇਚਿਆ ਉਹਨੇ ਹੁਣ ਤੂੰ ਵੀ ਐਸੇ 8 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਕਰਜ਼ਈ ਹੈ 8 ਲੱਖ ਦਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਕਿੰਨੇ ਮੈਨੂੰ ਵੇਚਿਆ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਤੇ ਕਰਜ਼ਾ ਲਿਆ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੇ ਹਾਂਜੀ 8 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਤੇ ਹਾਂਜੀ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਵੀ ਵੀਜ਼ਾ ਲਵਾ ਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੀ ਜਾਣਾ ਉਹ ਵੀ 8 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਕਰਜ਼ਈ ਹੈ ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਚੜਾ ਉਹ ਵੀ 8 ਲੱਖ ਦਾ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਦੇਣਾ ਉਹ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਮਸਲਨ ਕੀ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ मसलन के गरीबा नु ओने खवाया अच्छा जी हां जी ओ बिरयानी खवाई वो गरीबा नु ओने ओने दौर च ना हां जी मैं आप 40 रुपए के ओले आंदा रहया वा आज सब तोडी उम्र किनी है 10 साल तो 10 साल ओदी चे ते मियां सा दौर नु कुछ 6 साल हो गए रे तुसी 4 साल दी विच किथों की ओले आंदे रहे हो मेरा नाना ले आंदा रहया अच्छा तेरा नाना लवांदा रहया ਲਿਆਂਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਹੁਣ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਦੁਬਾਰਾ ਆਣਗੇ ਤੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਸਤੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ ਹਾਂ ਜਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਸਤੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਹੀ ਅੱਛਾ ਜੀ ਹੋਰ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਚੰਗਾ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਬੜਾ ਕੁਝ ਚੰਗਾ ਹੋਏਗਾ ਮਸਲਨ ਕੋਈ ਦੱਸੋ ਨਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਗਰੀਬ ਹੈ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਜਿਹੜੇ ਮਰਦੇ ਨੇ ਭੁੱਖ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਦੀਆਂ ਬਾਂਡਾ ਆ ਰਹੀਆਂ ਰੋਟੀ ਖਾਣਗੇ ਜੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਤੇ ਗਰੀਬ ਤੋਂ ਗਰੀਬ ਗਰੀਬ ਵੀ ਨਾ 2000 ਦਾ ਸੂਟ ਲੈ ਕੇ ਪਾ ਸਕਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਸੂਟ ਆਂਦਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ 3000 ਦਾ 5000 ਦਾ 6000 ਦਾ 7000 ਤੋਂ ਘੱਟ ਸੂਟ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ 2000 ਦਾ ਸੂਟ 7000 ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਅੱਜ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਵੋਟ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਮੀ ਅੱਬੂ ਵੋਟ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦੇਣਗੇ ਫਿਰ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਅੰਮੀ ਅੱਬੂ ਦਾ ਕਾਰਡ ਬਣੇਗਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਵੋਟ ਦੇ ਲਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਵੋਟ ਦੇਣਾ ਚੰਗਾ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੋ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੋਟ ਡਾਲेंगे ਜੀ ਡਾਲेंगे ਜ਼ਰੂਰ ਡਾਲेंगे ਜੀ ਕਿਸ ਕੋ ਵੋਟ ਡਾਲੇ ਇਹ ਮੀਆਂ ਨਵਾਜ਼ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਹੈ ਵੋਟ ਅਮਾਨਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਰਹਾ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ ਆਹੋ ਜਦ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਆਪਕੇ ਪਾਸ ਆਪਣਾ ਵੋਟ ਖਵਾ ਗਏ ਥੇ ਕਿ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਆਉਂਗਾ ਤਾਂ ਲੈ ਲਵਾਂ ਨਵਾਜ਼ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਹੈ ਮੇਰਾ ਵੋਟ ਉਹ ਜਦ ਵੀ ਆਏਗੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਵੋਟ ਦੇ ਦਿਆ ਜਾਏਗਾ ਬਿਲਕੁਲ ਮੀਆਂ ਨਵਾਜ਼ ਦੇ ਜੋ ਵਰਕਰ ਆ ਯਹਾਂ ਪੇ ਮੀਆਂ ਮਰਗੂਬ ਅਹਿਮਦ ਵਹੀਦ ਆਲਮ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਉਨਕੀ ਸੂਰਤ ਮੇ ਇਹ ਜੋ ਚਿਰਾਗ ਹੈ ਇਹ ਵੋਟ ਉਨਕੀ ਅਮਾਨਤ ਹੈ ਹਮ ਉਨਕੋ ਦੇਂਗੇ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੇਂਗੇ ਨਹੀਂ ਲੋਗੋਂ ਸੇ ਵੀ ਕੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰੇਂਗੇ ਕਿ ਖੁਦਾਰਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇ ਤਰੱਕੀ ਚਾਹਤੇ ਹੈ पाकिस्तान की तरक्की की जमानत मियां मोहम्मद नवाज शरीफ है और कोई नहीं है आप इमरान खान को देंगे अच्छा वो तरक्की की जमानत कह रहे हैं आप सरकार हम जमानत मांगते नहीं नहीं लेकिन चलो फिर तरक्की की लेकिन आप वोट देने की उन्होंने वजह बताइए क्या वजह हमारे दिलों की जान है वो दिलों की जान है लेकिन उसके साथ रोजगार चलना चाहिए मुल्क चलना माशाल्लाह था काम था अब बताए ये देखे ये कम से कम मेरे हाल साल बाद ये कल रोड बना है आप तो इमरान खान की हुकूमत भी तो डेढ़ साल गई है आज वीडियो आ गई डेढ़ साल पहले की हुकूमत गई है उससे पहले क्या था उससे पहले माशाल्लाह काम ये रोड टूटा हुआ नहीं था नहीं था बिल्कुल ठीक था नहीं था अच्छा इसके अलावा कोई और ऐसा काम खास साहब का खान साहब का लाहौर में कोई बड़ा प्रोजेक्ट शबाज अगर डिबेट लाहौर में मियाँ शबाज शरीफ का कोई काम मियाँ नवाज़ शबाज शरीफ साहब का एक काम बताए ना मैं आपको देखें पता क्या बात है एक पढ़ी लिखी बात बताता हूँ मियाँ मोहम्मद शबाज शरीफ ने प्रोग्राम शुरू किया पढ़ो पंजाब बढ़ो पंजाब ठीक है उसमें तकरीबन उस वक्त के जो हमारे मिनिस्टर थे राणा मसूद अहमद खान साहब उनकी क्यादत में तकरीबन 90 लाख से ज्यादा जो बच्चे स्कूलों में नहीं जाते थे उनको पकड़ के स्कूलों में लेके आए हैं बिल्कुल ठीक है ये इससे बड़ा काम क्या हो सकता है कि यार और दो दिन आप एजुकेशन देख लें आप हेल्थ देख लें आप इंफ्रास्ट्रक्चर देख लें हॉस्पिटल चले जाएं यूनिवर्सिटी चले जाएं रोड देख लें कौन कौन से काम के कौन कौन से काम गिनवाए जाए आपके भाई जान है ही नहीं है ऑरेंज लाइन मेट्रो लाइन तो इमरान खान साहब ने बनाई किस आओ जी इमरान खान साहब ने यकीन करो सारा कुछ उन्होंने ही बनाया है ते आज माशाल्लाह अल्लाह की मेहरबानी ने जो उन्होंने बोया थी अंदर बैठे ने अच्छा जी उन्होंने बताया जी कि इमरान खान साहब ने क्या किया है आप बताएं पंजाब में लाहौर में खासतौर पर इमरान खान के 3 प्रोजेक्ट बनाए जिसने उन्होंने माशाल्लाह सबसे पहले जो हेल्थ का काम उन्होंने किया हेल्थ का काम 2014 में नवाज शरीफ ने पहला कार्ड दिया इससे आगे चले हेल्थ कार्ड तो चले हो गया आगे चले कोई काम बताया जो नजर आए फिजिकली नजर हमें आ रहा है सीधे तरह कारोबारी हालात इनों के आने से बिल्कुल कोई काम बताया ना कुछ बनाया हो लाहौर में कुछ चीज हमें नजर आए हॉस्पिटल वगैरह यूनिवर्सिटी वगैरह ना यूनिवर्सिटी कैंसर का नहीं पहले हॉस्पिटल हॉस्पिटल वो कैंसर का पहले के बना शौकत खानम कोई एक हॉस्पिटल शौकत खानम के अलावा जो बन रहा है रावलपिंडी वाला बनाए रावलपिंडी वाला वो तो सरकार आपके पैसों से बन रहा है ना गवर्नमेंट में रहते हुए मकान गवर्नमेंट के हालात से कोई नहीं बनाया अच्छा चलो कोई यूनिवर्सिटी बनाई हो जो उन्होंने नाम याद हो आपको यूनिवर्सिटी का नाम याद यूनिवर्सिटी का नाम भी याद नहीं है अच्छा कोई मेट्रो ट्राम कोई बड़ी बिल्डिंग कोई कल्चर हाउस कोई एक चीज
पर ऐसा काम नहीं, इस टाइम मुल्क की तरक्की के लिए काम होना चाहिए, आवाम के लिए। मेन चीज है ये जाहिलियत का दौर है, जिस गोगी को आप जाहिल कह रहे हैं, वो भी जाहिल मानते हैं, खान साहब कहते हैं उनकी बीवी की छोटी बहन है। अच्छी बात है, आप कह रहे हो खानदान बढ़ा रहे हैं ना, गलत तो नहीं कह रहे ना, लेकिन अच्छे अच्छे लोगों से खानदान बढ़ा रहे हैं, खानदान अच्छा मतलब आप काम कोई नहीं बताएंगे, आपने रखे हैं छुपा जनाब। खान साहब के बारे में आप, अच्छा वोट आप पीटीआई को देंगे, कुछ किया कि नहीं किया जी आप सर, वोट किसको देंगे? मेरी तोबा सर, खान साहब नो दें, फिर तुम गालां काट लो, फिर जूतियां मार लो। क्यों सर, क्यों हो गया? खान साहब नो इस्लाम दे लीडर सर, आलम इस्लाम दे, हां जी तुम इस्लाम दे, आपने एटमी धमाके कितने मोटरवे पे, यूथियां दे लीडर ने, सिर्फ यूथियां दे लीडर ने सर, किना दे लीडर जी, यूथियां दे। अच्छा जी, हां जी आलम इस्लाम दे लीडर नहीं, अस्तगफर आलम इस्लाम नो मतलब पागल बनाया, उल्लू बनाया। वोट किसको देंगे? वोट भी नवाज शरीफ का भी है, सबकी जान भी आ रही है। बिल्कुल ठीक है। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जी? कितनी देर होगी पान खाने? 40 साल नहीं, लेकिन आप शेर को वोट दे रहे हैं किस वजह से, कोई वजह तो होगी? शेर है पंजाब का, बस गल खत्म, पंजाब का शेर है, गल खत्म जी। सामने कुंडी, किसको वोट दे रहे हैं? नवाज शरीफ। क्यों जी? नवाज शरीफ आगे भी रह के गया जी, माड़िया ने बहुत फायदेमंद बंदा, माड़िया में गरीब आदमी, मियां साहब आगे माड़िया में कुछ हाल है, सन महंगाई भी नहीं थी, हूँ जो है आया इमरान खान, उस पिछे साडा बहुत हालात बहुत खराब होए ने, बहुत महंगाई रही है, महंगाई ज्यादा हुई इमरान खान के दौर में, लेकिन इमरान खान के दौर में 50 लाख घर 1 करोड़ नौकरियां तो मिली, किसी ने भी नहीं मिली, सब झूठ बोलते रहे। अच्छा जी, किसी ने भी नहीं मिली है? बड़ी बड़ी प्यार है, बड़ा मोहब्बत है साडे लाहौर दा नाले, सब तो बड़ी गल है। अगर नवाज शरीफ साहब का जलसा हो आपके इलाके में तो आप जाएंगे जलसा देखने? जरूर जाएंगे, लुटियां पाते जाएंगे, लुटियां पाएंगे आप मियां साहब के, डांस करेंगे, डांस करेंगे उनके जलसे में, खुशी में हां। और ये क्या वजह इसकी? मोहब्बत, बस बहुत मोहब्बत है, काम करने वाले हैं वो, खाते नहीं है ये खा गए करते हैं लोग, ईमानदार आदमी है, मेट्रो बनाई है, लोगों का कितना सहूलत दी है इन्होंने, हम नहीं उसको बल्ले को जानते कौन है कौन नहीं है। इमरान खान के बारे की कहते हो? कोई नहीं, गालियां करो जी साडे नाल। क्यों वजह? नहीं दिल ही नहीं करता। नहीं मतलब इमरान खान ने नौकरियां 50 करोड़ 1 करोड़ का चूक सारा बोलिया, फ्रॉड किया लोगों ने वोट लैन की खातर, 1 करोड़ नौकरी 50 लाख घर 15 गांव, फ्रॉड लालच दे के लोगों को बन गया, वो किसी तो भांडे का ढक्कन नहीं है। कौन? इमरान खान। किसी भांडे का ढक्कन नहीं है। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जनाब? अल्लाह का एहसान। क्या नाम है आपका? मोहम्मद वारिस कुरैशी। वारिस साहब, यहाँ के आप की कहते हैं, जंप वाले इतों दे ही हो? इसी हलके के? दूसरे हलके से, नूर शहर से। अच्छा नूर शहर से। तो वोट किसको डालेंगे? वोट जब से हम सियासत कर रहे हैं पार्टी में, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का वोट, और इंशाल्लाह सारी जिंदगी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का वोट ही रहना है। सर वोट किसको? नवाज शरीफ जिंदाबाद सर, इंशाल्लाह नवाज शरीफ जिंदाबाद जी। जी भाई जान, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मियाँ साहब, मैं सिर्फ कुछ चीज़ कहा कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने जिस तरह वो आए ने, अवाम ने उन्हें वेलकम किया है, जिस तरह मियाँ साहब के नाल इन्होंने किया, देखो मुकाफाते अमल है, अज उ बंदा जरा जेल च बैठा जिंदी गर्दन हमेशा उपर होंगी सी, उन्होंने इंसानियत भुल गई सी, उन्हें अपने इमरान खान के नवाज साहब इलाज वास्ते बाहर भेजा, नेकी की थी सर? नेकी किस तरह की थी? इन्हों के कहने उन्होंने भेजे, उन्होंने इमरान खान का की सी,
इमरान खान से इमरान खान भी इलाज की बात जा रहे हैं ना, वो कहते मैंने कि नवाज शरीफ साहब ने शर्त लाई कि मैं तां वापस आएंगा, पहले इमरान खान जेल च पाओ। नहीं जी नहीं, बिल्कुल झूठे गए। ये मक्का फाते मले इमरान खान ने नवाज शरीफ जेल भिजवाया सी, अंदर किया सी, मैं सबको लटका दूंगा, मैं सबको ऐसे कर दूंगा, अज जो उनका ही रिजल्ट भुगत रहे हैं। मक्का फाते अमल है, मक्का फाते अमल है जी। इमरान खान साहब से एक और इल्जाम लगा कि उन्होंने इद्दत निकाह किया है, उस पर क्या कहेंगे सर? उन्हें जी जो उलमाए हजरात ने उलमाए कराम वो इन्हें बेहतर रोशनी पा सकते हैं कि जायज या नजायज, वैसे शरीयत के मुताबिक तो नजायज है। अगर नजायज हो तो की सजा है सर? उन्हें जी सजाए फिर अल्लाह अल्लाह सजा देगा तो कानून भी सजा देगा, कानून भावे छोड़ दे। इसके अंदर इतनी अवेयरनेस हो चुकी है आपके मीडिया के जरिए कि बच्चे बच्चे को मालूम हो गया कि इसकी क्या सजा है, और ये उलमा इकराम हमारे और ये पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ 75 साल तारीख के बाद, कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना के बाद पाकिस्तान पर जब भी कभी मुश्किल वक्त आया है। अब पाकिस्तान की आवाम ने तो क्या दूसरे मुल्कों ने भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने को पुकारा है कि पाकिस्तान जाओ और पाकिस्तान को संभालो। पाकिस्तान के इदारों ने भी हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान तो अगर मियां साहब हुकूमत में आ गए तो मुल्क के हालात ठीक हो जाए। आप पिछले दौर में चले जाएं, बाकी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की मुखालफत क्यों हुई? मियां मोहम्मद शरीफ पाकिस्तान को एटमी ताकत दी गई, एटमी बनाया गया, सी पैक बनाया गया, पाकिस्तान के लिए अच्छी सोच सोची गई, पाकिस्तान के अदारों के लिए अच्छी सोच सोची गई, जिसकी सजाएं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने भुगती हैं। और सिर्फ यही वजह है कि पाकिस्तान हमारे वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं, लेकिन वो अपने आप को समझते नहीं, वो पाकिस्तान का खुद को सफीर समझते हैं और पाकिस्तान का वर्कर समझते हैं कि मैं आज भी पाकिस्तान का वर्कर हूँ कि जिसकी नुमाइंदगी हमारी वो करते हैं जाके पाकिस्तान के लिए। और वह जब भी गए हैं पाकिस्तान को खुशहाल मनाया, पाकिस्तान को अंधेरों से निकाला, सुई गैस का मंसूबा दिया, मोटर वे दिया, फैक्ट्रियाँ चलाई, मेट्रो चलाए। लेकिन इमरान खान कहता है कि उन्होंने लंदन में फ्लैट भी बनाए। लंदन में फ्लैट, बिजनेसमैन आदमी आप ही समझते हैं, बिजनेसमैन आदमी के पास जब 5 करोड़ रुपया मौजूद होता है उसकी रोज की जो प्रॉफिट है उसको निकाल लें। अगर कोई बंदा कमाता है पाकिस्तान पैसा लगाता है, हर इन्वेस्टर कमा रहा है। इस वक्त जब से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आए हैं डॉलर भी कम हुआ है, पेट्रोल की कीमत भी कम हुई है, लेकिन अशिया नहीं कम हो सकी। उसकी वजह क्या है उसको आप ही समझते हैं कि उसकी वजह क्या है, लेकिन मैं समझता हूं और पाकिस्तान की आवाम समझती है, जब वजीर आजम पाकिस्तान आ जाएंगे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इंशाल्लाह ये तमाम दायरे को कवर में करेंगे और पाकिस्तान में जो महंगाई है उसको खत्म करने की बेहद कोशिश करेंगे और खुशहाल करेंगे, और हम जैसों के लिए जिनके छोटे कारोबार हैं उनको खुशहाल बनाने के लिए बहुत अंतक मेहनत करते हैं और करते रहेंगे। कुछ कहना चाहते हैं आप लोग मिलकर? नवाज शरीफ आज नवाज शरीफ साहब के किए हुए काम हमारे मुल्क में से अगर हम बाहर निकाल दें तो मैं समझता हूँ कि हमारा कौन सा काम, बहुत बेशुमार काम, मोटर वेज हमारे तरक्की याफ्ता काम, हमारे इदारे, हमारे छोटे शहर आज कस्बे गांव शहर बन गए। पाकिस्तान जिंदाबाद। बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान की तारीख में ये पहली दफा हो रहा है कि चौथी मर्तबा एक इंसान वजीर आजम आ रहा है और वो है सिर्फ और सिर्फ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। जिंदाबाद जी। जी सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। और साहब क्या नाम है आपका जी? मेरा नाम तारक है। कब से हैं तारक साहब इस इलाके में? ये जनाब हमारा तंदूर है, सड़क बड़ी देर की टूटी, शुक्र है अल्लाह का इन्होंने बना दी है। किन्होंने बनाई है? हमारी सरकार ने बनाई है, किसी ने बनाई है, अपने पल्ले से बनाते हैं। अच्छा, पहले मेरी ये सुने बात आप, ये 12-13 जने रल के कट्ठे एक बंदे नु इन्होंने लाया, वो या तो उन्होंने लाया तो उन्होंने कुछ करो आके, गल समझ चाहिए, फिर कुछ करो आके, तुसी भी कुछ नहीं किया, ओदे ते सारे पलंदे। चलो हुण तुसी करो ना, हुण तुसी वोट दियो ताकि दोबारा फिर आंदे करन। मैं सरकार, मैं इमरान खान दा वोट आ, ओदी वजह वजह मोहब्बत है, ओदे नाल मोहब्बत च मुल्क बर्बाद कर रहा है। केड़ा बर्बाद हो गया यार, आपे ते कहंदे जो कि सड़क नहीं बनी, तोड़ी सड़कां उन्ने किथे बनानी है? कोरोना ओदी को मच आया, ओ लोकी अमेरिका तक कोरोना दा सड़क ना किथे लगे? वो मेरे प्यारे साडा ही माल लगन डेया, साडे लोकां नू सड़कां नहीं चाहीदियां, रोटी चाहीदी है। ये सड़कां बनणगे तो रोटी बनेगी ना, अगर वो तो सड़क नहीं ठीक होएगी लोकी तो रोटी सड़कां ने की करना, रोटी लैण जोगा ही नहीं। अच्छा, सड़क नहीं बननी चाहीदी? वो प्यारे हो सड़कां दी कोई एडी जरूरी? चलो कोई इमरान खान ने कीते पूरा लाहौर। अच्छा चलो, इमरान खान ने कोई 5-7 वड्डे काम कीते लाहौर च,
ओ यार देखो समझदार हो नॉलेज रखते हो यार काके नहीं तुसी काम दसो ना मैं ये कह रहा कि साढ़े तीन साल मकान शुरू कर लो वो नहीं बनता करोनो डोल मडाल करके चलाई रखे साढ़े तीन साल कारोबार तो प्यारे की दसना के साढ़े तीन इन्ह चाली साल की किया चाली साल यार लाइन जिदे से डिगू वो तबाह करके रात थले दुनिया मार दो पूरी दुनिया दे विच कितों दी रिहाइश हैगी है उत्थे दा कोई उत्थों दी रेल गड्डी नहीं हैगी नहीं ते रिहाइश घर ते दुनिया ने कट के दसो मैनूं नहीं रिहाइश जिन्हां ने बनाई है वो सैटां ने बनाई है नहीं सैटां दी जंगल च बनाई है ना करे वो गड्डी डिग पई वो जेड़े थल्ले ने वो भी गए ओ कम करो जेड़ा साठे मुलक लई अच्छा मुलक लई अच्छा पूरा रोल एडे एडे साठे मुलक लई दसो अच्छा की है एडे एडे वड्डे ਅੱਛਾ ਯਾਦਗਾਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹ ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਤੇ ਸੁਣ ਹੁਣ ਤੂੰ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਸੀ ਨਾ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਪਿਆ ਉਧਰ ਜਿੱਧਰ ਦੱਸਣਾ ਮੈਂ ਦੱਸੋ ਉਹ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰਿਓ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰੋ ਓਏ ਉਹ ਯਾਰ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਜੱਜ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਏ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਜੱਜ ਸਨ ਜਿੰਨੇ ਇਮਰਾਨ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਸਮਝਾਤਾ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜਿੰਨੇ ਇਮਰਾਨ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਕਹਿੰਨਾ ਜਿੰਨੇ ਇਹਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਉਹ ਜੱਜ ਕੌਣ ਨੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਸਨ ਓਏ ਹੁਣ ਉਹੀ ਜੱਜ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਰੀ ਕੀਤਾ ਇਹ ਜੱਜ ਕਿਹੜੇ ਨੇ ਰਲੇ ਹੋਏ ਆ ਖਾ ਰਹੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਰਲੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਵੋਟ ਜਿੰਨੂੰ ਮਰਜ਼ੀ ਦਈਏ